At the top of 4 p.m., let's take you through some latest news which is coming in. This is shocker from the Congress leader, Firoz Khan. He warns that if Raja Singh doesn't apologize, every Muslim should hit him if they spot him. That's the shocker coming in from the Congress Neta. Listen in to what Firoz Khan said. और राजा सिंह को पॉलिटिकल पोलराइजेशन का जुनून चढ़ा हुआ है, इसको जेल को भेजाइए। और राजा सिंह, जो भी तू स्टेटमेंट दिया वो स्टेटमेंट को तू माफी चाह, और अगर से तू नहीं चाहेगा माफी, हर एक मुसलमान को बोल रहा हूं मैं, राजा सिंह जिधर भी देखा गाड़ी रोक के मारो उसको। अगर से कानून हाथ में लेना है, एक टाइम नहीं 1,00,000 टाइम लेते हम। माय कॉलीग स्वास्तिका दास इज जॉइनिंग अस ऑन द ब्रॉडकास्ट। स्वास्तिका, अ शॉकर स्टेटमेंट व्हिच इज डायरेक्ट इंसाइटमेंट टू वायलेंस एंड आल्सो अ थ्रेट टू लाइफ फॉर द बीजेपी एमएलए हु इज ऑलरेडी फेसिंग द फ्लैग ऑफ द लॉ एंड ऑर्डर एडमिनिस्ट्रेशन। हैज द कांग्रेस पार्टी रिस्पॉन्डेड ऑन द स्टेटमेंट? We'll try and connect with Swastika and get more details on the story. But we have seen the kind of communal violence or the communal passions which have been aroused in the city of Hyderabad. There are protests which are happening from one side over the statement of the other. It all started when Raja Singh made that statement against the Prophet. The BJP also suspended him. There was the police authorities registered an FIR against him. He was also briefly apprehended, though he was granted a bail after that. Relevant provisions of the Indian Penal Code have been invoked against him. But we saw after the statement of Raja Singh, there were statements that called for beheading, that called for murder and violence that came from various AIMIM netas. There were questions asked that why those netas have not been booked by the police authorities. Counter protests were held in Hyderabad as well. And now the statement coming in from the Congress neta. My colleague Swastika with us on the broadcast. Swastika, any statement, any reaction which has come in from the Congress party? Well, so far none, but it must be recalled that just yesterday, Firoz Khan's own brother, Rashid Khan, had also made a controversial statement saying if Raja Singh was not arrested, then he would tear down the entire constituency of Gosha Mahal and set it on fire. Now, after Rashid Khan's statement, now his brother, Firoz Khan, who also occupies an organizational post as far as the Telangana Congress is concerned, has given a controversial statement like this, saying that if whenever you find, he's giving a clarion call to the minority community, asking them to hit Raja Singh whenever they find him traveling in any part of Hyderabad. To scratch him, that is the language. All right, Swastika, sorry, I have to interrupt you there. Firoz Khan is joining us on the broadcast. Firoz Khan ji, bahut bahut shukriya humse baat karne ke liye. Aap ek Congress ke varishth neta hain, is tarah ka bayan aapne kyun diya? कांग्रेस की बात नकल नहीं है, पर्सनली फिरोज खान दिया, बराबर दिया। फिरोज खान उस बात के ऊपर अटल है, क्योंकि राजा सिंह ये कंटिन्यूसली 20 साल से कर रहा, देश की अखंडता को, देश की एकता को, हमारा गंगा जमुना तहजीब जो है उसको खराब कर रहा है। इन्हें हिंदू मुसलमान की हमारे पास फीलिंग ही नहीं है। क्यों इन्हें रसूल अल्लाह प्रॉफिट मोहम्मद के बारे में बात कर रहा? क्या पहली टाइम बात कर रहा इन्हें? इन्हें इसके ऊपर 49 केसेस बुक है, 20 साल से इन्हें ये काम करता। इन्हें गली का लीडर था जब एज कर रहा था, कॉपरेटर बना जब एज कर रहा था, एमएलए बना एज कर रहा है इन्हें, तो इलेक्शन जीतने का एक ही फंडा है इसके पास, पॉलिटिकल पोलराइजेशन। फिरोज जी, आप गंगा जमुनी तहजीब की और इस देश के संविधान की बात कर रहे हैं, ये कौन सा संविधान है जहां पर आप कहते हैं कि ये जहां देखिए आप उसको मारिए, पीटिए, आप उस पर अटैक करिए? मेरा सवाल सुन लीजिए फिरोज खान जी, मेरा सवाल सुन लीजिए। नहीं नहीं, आपकी बात मैं सुनूंगी, आप मेरा सवाल सुन लीजिए। कौन सी ऐसी तहजीब है जिसके अंदर हम लोगों से कहते हैं कि जहां आपको ये देखिए आप उन्हें पीटिए? आप कौन सी कानून व्यवस्था की बात कर रहे हैं जी? देखिए, जब हेलो सुनाई दे रहा जी, मैं आपकी बात सुन रही हूँ। हाँ जी, सुनिए, जब कानून अपना काम करना है, कानून अगर से काम नहीं करेगा और इन्हें सॉरी नहीं बोलेगा, तो बराबर मैं मुसलमानों को बोला इसको मारो, और बराबर इन्हें सॉरी नहीं बोला तो मारते इसको। आप नेशनल टेलीविजन पे बोल रहे हैं कि अगर इन्हें माफी नहीं मांगी तो इनको मार दो। भी बोलता हूँ, फिर से बोलिए फिरोज खान जी, लोग सुनना चाहते हैं, बोलिए आप क्या बोल रहे हैं। बोलता हूँ, मजबूती से बोलता हूँ, ऐसे काम नहीं करना, देश की एकता को खराब नहीं करना। मेरे को राजा सिंह से कुछ लेने का नहीं है, मैं राजा सिंह की वैसी सोच को खराब करना है। मेरा देश आजाद हो गया, 75 इयर्स हो गया, इतना मेरा खूबसूरत देश, हमारी यूनिटी है डाइवर्सिटी में, अनेकता में एकता है, हिंदू मुसलमान मिलके रहता, हैदराबाद के अंदर स्पॉइल कर देना चाह रहा? अरे भाई, हम हिंदू मुसलमान में एक फीलिंग लेंगे, सिख ईसाई में एक फीलिंग लेंगे, आप आके शर पैदा करते, आप भाइयों के बीच के अंदर दरार डाल रही,
आप हिंदुस्तान की बुनियाद को खोखली कर रहे। एक बात बताइए फिरोज जी, ये देश 100 करोड़ से ऊपर लोगों का है फिरोज जी, 100 करोड़ से ऊपर लोगों का देश है, डाइवर्स देश है, विविधता का देश है, सबका अपना एक ओपिनियन होता है। जो राजा सिंह ने कहा उसकी फिरोज जी बात सुन लीजिए, आपकी बात मैंने सुनी, मेरी बात आप सुन लीजिए। नहीं बोलना अगर से जब अकबरुद्दीन हिंदू भगवानों के बारे में बोला तो पहले फिरोज खान बोला, गलत बोला। अरे किसकी आस्था को डिस्टर्ब नहीं करना, किसकी आस्था में अपन इंटरफेयर नहीं करना, ये तो हिंदुस्तान की खूबसूरती है। नहीं लेकिन पाकिस्तान में है, नहीं लेकिन राजा सिंह ने जो बोला फिरोज जी वो गलत था, आपने जो बोला वो सही था, वो कानून के दायरे में था, न्याय संगत था जो आपने बोला। देखिए एक बात, निपुण शर्मा गलती करी एक टाइम, पापीचारी गलती कर दी, हो गया उससे गलती एक टाइम। ये राजा सिंह कंटिन्यूस 20 साल से गलतियां कर रहा, तो इन्हें इंटेंशनली खराब है, ये नाली में का कीड़ा है इन्हें। फिरोज जी आपसे एक सीधा सवाल पूछती हूँ, आप कांग्रेस के नेता हैं, ये गुंडागर्दी की भाषा का क्यों उपयोग कर रहे हैं? राहुल गांधी गुंडागर्दी की भाषा का उपयोग आप क्यों कर रहे हैं? फिरोज खान की हैसियत पे काम कर रहा हूँ, फिरोज खान की हमारा तेलंगाना, हमारा हिंदुस्तान, आपका मेरा हिंदुस्तान, अरे हमारी गंगा जमुना तहजीब, हमारी खूबसूरती। तो गंगा जमुना तहजीब का मतलब ये है कि कोई बदतमीजी करेगा तो आप उसको पकड़ के पीट देंगे? फिरोज जी बताइए ना, आपकी तहजीब का मतलब समझना चाहती हूँ मैं, फिरोज जी आपकी तहजीब का मतलब समझना चाहती हूँ। राजा सिंह जो है वो है, उसको कानून देख लेगा और उनके खिलाफ तो केसेस भी हो रहे हैं, उस बीजेपी ने भी उसको सस्पेंड कर दिया है, प्रोटेस्ट भी हुए कि जो राजा सिंह ने बोला वो बिल्कुल गलत था, ठीक है प्रोटेस्ट भी हुए, लेकिन जहां देखिए उसको पीट दो, ये गुंडागर्दी की भाषा नहीं है? राजा सिंह जो कर रहा 20 साल से वो कौन से भाषा? तो आप भी गुंडे बन जाएंगे उनको जवाब देने के लिए? सुनिए पानी सर पे से उड़ गया मैडम जी, पानी सर पे से उड़ गया राइट, उसको बाज आओ बोलो, उसको सॉरी बोलो, बोलो उन्हें सॉरी नहीं बोला बोलते, उन्हें जिधर दिखा उसको मारते, ये गारंटी है पक्का मारते। आप जो दे रहे हैं फिरोज जी उसको धमकी बोलते हैं? आप जो भी समझो, और आप जो कर रहे हैं वो गैर कानूनी है फिरोज जी, हिंदुस्तान की आप जो कर रहे हैं वो गैर कानूनी है। बड़ी बड़ी मुश्किलों से ये आजादी आई, हजारों कुर्बानियों के बाद आजादी आई, आप आजादी और देश के बीच में क्यों ला रहे हैं फिरोज जी? फिरोज जी मैं आपसे पूरी तमीज, आप ये गुंडागर्दी की भाषा का उपयोग कर रहे हैं लेकिन मैं फिर भी आपसे पूरी तमीज से बोलती हूँ कि आप बार बार देश और आजादी की बात क्यों कर रहे हैं? आप राजा सिंह को धमकी देने वाले कौन होते हैं? आप दरोगा हैं, आप कोर्ट हैं, आप कोई अथॉरिटी, आप कौन हैं? मैं हिंदुस्तान की आवाम हूँ जिसको इन्हें डिस्टर्ब करना चाह रहा, मैं हिंदुस्तान का एक नॉर्मल अजन्ना सिटीजन हूँ, मेरे को तकलीफ हो रही, 20 साल से कर रहा है ये हंगामे, उसके लिए तकलीफ हो रही, उसके लिए बोला। पहली टाइम करे तो नहीं रहता, निपुर शर्मा बोली मैं आया आपके टीवी के ऊपर कुछ बोला, मैं निपुर शर्मा के जो तालुक से गलत काम करे मैं उनको गालियां दिया, कौन सिखाए रहे इस्लाम में मर्डर करना, कौन सिखाए तेरे को, बोल के हम गालियां दिए, मगर इन्हें कंटिन्यूसली 20 साल से कर रहा, 49 केसेस इसके ऊपर बुक है। तेलंगाना के सीएम को मैं बोला पीडीएस बुक करो इसके ऊपर, प्रिवेंशन एंड डिटेंशन। एक चीज और बताइए, उसी गंगा जमुनी तहजीब की बात करती हूँ, फिरोज जी, फिरोज जी गंगा जमुनी तहजीब की बात की ना आपने, चलिए आपका आर्ग्यूमेंट